अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं अमार इकराम तुसां वेख रहे हो यूट्यूब चैनल शाहीन ट्रैक्टर पॉइंट। दोस्तों अज जनाब की खिदमत एक दबंग ट्रैक्टर पेश कर रहे हैं जनाब। इस दबंग दे 2019 मॉडल है और ये जनाब नंबर इसका लगे हुआ है। टायर भी इसके अच्छे हैं और इंजन भी इसका ठीक है। ये जनाब 2019 मॉडल है। टोबे टैक्स एक दिन नंबर लगे हुआ है और ये जनाब मौके ते धक्के स्टार्ट है। मौके ते धक्के स्टार्ट है, हुक्के नूं लगी हुई है, सीट ਇਹਦੀ पीछे लगी हुई है। और ये जनाब ट्रैक्टर बेहतरीन ट्रैक्टर है। इंजन इसका बिल्कुल ठीक है, पंप भी तकरीबन ठीक है। और ये जनाब मालकां की डिमांड 21 लाख की है जनाब। 21 लाख का ट्रैक्टर मालिक देंगे। मौके तो थोड़ी बहुत कमी पेशी हो जाएगी। जिस भाई नूं चाहिए रबता करो जनाब। नंबर मेरा लिख लो 0301 75 78 124। इस नंबर पर रबता करो। इंशाल्लाह जिन्नी एक कमी पेशी हो सकेगी करा के जनाब नूं ट्रैक्टर लैके देंगे जनाब। 2019 मॉडल है और इसकी डिमांड मालिक 21 लाख फाइनल कर रहे हैं। थोड़ी बहुत कमी पेशी होएगी। जेह्ड़े बैंक चाहिए ताबेदारी करसी जनाब। ओके जनाब।